केम से दोस्तों, तो मेरी जर्नी आज होने वाली है ट्रेन से, जो मैं जाने वाला था अहमदाबाद से उदयपुर बाय ट्रेन, जिसका नाम था वीरभूमि एक्सप्रेस, जो थी काफ़ी बढ़िया। और मैंने थर्ड एसी लिया था टिकट, जो 500 की थी सिर्फ। तो इसका टाइम था 2:25, जो सही टाइम पर रुका था। और मैं वहाँ पे 3 दिन रुका था। मैं सारा एक्सप्लोर करा था, जहाँ पे बेस्ट फ्रेंडली होटल में आपको मैं बताऊँगा सारा एक्सप्लोर करके। सो आप लोग सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब करना और फुल वीडियो को ज़रूर देखना। ये शॉर्ट मैंने बनाए हूँ आपको शॉर्टकट में बताने के लिए। तो पूरी वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा कहाँ पे रेंट पे है। वहाँ पे एक्टिवा पे मैंने लिया था। 3 दिन पूरा एक्सप्लोर करा था। आपको सारे वीडियो में बताऊंगा, सिटी पैलेस, फतेह सागर, हर कोई जगह A to Z। प्लीज़ सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच।